तो किसान साथियों, आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप बॉयलर मुर्गी का चिक्स पालते हैं तो बॉयलर मुर्गी का चिक्स पालने के लिए अभी के मौसम में अगर बात करें, जो कि सर्दी का मौसम चल रहा है, तो इस मौसम में आप इस तरह का जैसे कि बल्ब तो लगा सकते हैं। बल्ब के साथ साथ में किसान साथियों आपको दिखाना चाहते हैं इस तरह का आप मिनी हीटर, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह का मिनी हीटर। तो मिनी हीटर लगाने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो रूम का जो टेम्परेचर होता है वो बच्चा के लिए बहुत अच्छा खासा रहता है। तो इस तरह का आप मिनी हीटर का प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छा हीटर है और इसका टेम्परेचर इस तरह का आपका ठंडा में जैसे कि बच्चा वगैरह जो है पूरा इसका पास आपको मतलब गोलाकार बना के बैठ जाएगा और आपका बच्चा नहीं मरेगा। तो इस तरह का आप मिनी हीटर ज़रूर खरीदें।